राहुल, बुक बंद करो। 2 मिनट में तुम्हारा पास्ता रेडी हो जाएगा। मॉम, असाइनमेंट बाकी है। बाय द वे, डू यू नो एनीथिंग अबाउट द इंडियन क्रो फेजेंट? टाइम नहीं है मेरे पास, पापा से पूछ लो। आई एम सेंडिंग एन इम्पोर्टेंट ईमेल बाबा, गूगल पे देख लो ना प्लीज। The bird with the golden wings. It's also known as the भारद्वाज। एक जमाना था जब तुम्हारे पापा घर के बगीचे में इसे ढूंढने रोज सुबह आते थे। पेरू के पेड़ पे आता था वो। मेरा गुड लक चार्म था वो। ये दिख गया तो समझो एग्जाम्स अच्छे गए। अरे कई बार तो घंटों तक नहीं आता था, तब भी मैं उसके इंतजार में बैठा रहता था। वैसे इट बिलोंग्स टू द इंडियन कुकू फैमिली एंड इट्स बायोलॉजिकल नेम इज द ग्रेटर कुकल। क्या दिन थे ना वो मां। खुला सा घर, बड़ा गार्डन, तरह तरह के पेड़ पौधे, इतने खूबसूरत पंछी। क्या गूगल तुम्हारे गुड लक चार्म की बात बता पाता? लौट जाओ अपने बचपन में, तभी दे पाओगे अपने बच्चों को एक यादगार बचपन। आंखों से बढ़कर कोई कैमरा नहीं और ना ही यादों से बड़ा हार्ड डिस्क। अपने बचपन को कल के कहानियों में नहीं बल्कि आज के पलों में जिंदा रखें। आर्केड अर्थ एक आशियाना है जो आपको न सिर्फ प्रकृति से जोड़ता है बल्कि आपके घर और परिवार को भी जोड़े रखता है। खांजोरमार्ग ईस्ट में भीड़ भाड़ से कोसों दूर, जीवन की हर जरूरत के करीब। आर्केड अर्थ, चलो घर लौटें।